إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ محترم حاضرین, قربانی ایک قدیم عبادت ہے جو تمام مذاہب میں موجود رہی. اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے قربانی ایک قدیم ترین عبادت اور طریقہ ہے. سورہ حج میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا, ہر امت کے لیے, ہر قوم کے لیے ہم نے قربانی کا طریقہ مقرر کیا. لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, تاکہ اللہ نے لوگوں کو چوپایوں کی شکل میں جو نعمت دی ہے اسے اللہ کے نام سے ذبح کریں. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, تو تمہارا معبود معبود واحد ہے. فَلَهُ أَسْلِمُوا, تو اس کے فرما بردار اور مطیع بن جاؤ. وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ, اور عاجزی اور خاکساری اختیار کرنے والوں کو بشارت دو. الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, یہ وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل لرز جاتے ہیں. والصابرین علی ما اصابہم, اور کوئی مصیبت پیش آتی ہے تو اس پہ صبر کرتے ہیں. والمقیم الصلاۃ, اور یہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں. ومما رزقناہم ينفقون, اور جو رزق ہم نے ان کو بخشا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں, انفاق کرتے ہیں. ان آیتوں میں قربانی کا بھی ذکر ہے اور قربانی کے مقصد کا بھی ذکر ہے.
फरमाया कि वलिकुल उम्मतिन जअल्ला मनसका, हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी मुकर्रर की, कुर्बानी का तरीक़ा उनको बताया और उसका मकसद क्या है कि अल्लाह ने चौपायों की शक्ल में जो नेमत दी है उस पर वो अल्लाह का नाम लें, अल्लाह के नाम से ज़बह करें उसे। ये भी तौहीद का तकाज़ा है, अल्लाह की बंदगी का ये तकाज़ा है कि कोई जानवर गैरुल्लाह के नाम पे ज़बह न किया जाए, सबीहा अल्लाह के नाम पर। चुनांचे इस्लामी नुक्ते नज़र से अगर कोई ऐसा ज़बीहा है जो अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पे किया जाए तो ये शिर्क है और वो ज़बीहा हराम है। अल्लाह ने हमें ये चौपायों की शक्ल में नेमत दी है, अल्लाह ही के नाम पर उसे ज़बह करना है, ये भी एक अहम तरीन इबादत है। जैसे हम अल्लाह के लिए नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह के लिए रोज़ा रखते हैं, अल्लाह के लिए हज करते हैं, तमाम इबादतें अल्लाह के लिए अंजाम देते हैं, उसी तरह से कुर्बानी भी अल्लाह के लिए। हम जब कोई ज़बीहा करते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाह का नाम लेकर के उसे ज़बह करते हैं, ये भी तौहीद का एक मजहर है, तौहीद का एक अहम तरीन तकाज़ा है। तो फरमाया कि कुर्बानी इसलिए है, कुर्बानी का तरीक़ा इसलिए मुकर्रर किया गया है ताकि इन चौपायों को ज़बह करते हुए अल्लाह का नाम लिया जाए। फ़इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा माबूद माबूद वाहिद है, वही माबूद बरहक है, उसके अलावा जितने माबूद बना लिए गए हैं सब बातिल हैं, सब माबूदाने बातिल हैं, माबूद बरहक सिर्फ वही है। फ़इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तो तुम्हारा माबूद माबूद वाहिद है, फलहु अस्लिमू, तो उसके फरमाबरदार बन जाओ, उसके सामने अपनी गर्दन को झुका दो, उसकी इताअत करो, उसकी फरमाबरदारी करो, हर चीज़ में उसके हुक्म की पाबंदी करो। वबशरिल मुखबतीन, और जो लोग आजिज़ी अख्तियार करते हैं, खाकसारी अख्तियार करते हैं, बंदगी रब के रास्ते पर चलते हैं, उनके लिए बशारत है, उनके लिए दुनिया में भी बशारत है और आखिरत में भी बशारत है। अल्लाह की ताईद और अल्लाह की नुसरत उनको दुनिया में भी हासिल होती है और आखिरत में उनके लिए अबदी कामयाबी, हमेशा हमेशा की कामयाबी। उसके बाद उनके चार औसाफ़ का ज़िक्र किया गया, वो लोग जो अल्लाह को पहचानते हैं, वो लोग जो बंदगी रब के तकाज़ों को पूरा करते हैं, जो तौहीद के रास्ते पर गामजन हैं, इताअत और फरमाबरदारी का सबूत देते हैं, उनके चार औसाफ का अगली आयत में ज़िक्र किया गया। ये कौन लोग हैं? अल्लज़ीन इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, इनकी एक सिफत तो ये है कि जब अल्लाह का ज़िक्र होता है, अल्लाह का वास्ता दिया जाता है, तो उनके दिल लरज़ जाते हैं, उनके दिल कांप जाते हैं, क्योंकि वो अल्लाह और अल्लाह के जाहो जलाल से वाकिफ़ हैं, अल्लाह की सिफात से वाकिफ़ हैं, वो जानते हैं कि अल्लाह की पकड़ से बच नहीं सकते, जानते हैं कि अल्लाह की गिरफ्त बहुत सख्त है, जानते हैं कि अल्लाह जब पकड़ता है तो उसकी पकड़ से कोई बचा नहीं सकता। इसलिए जब अल्लाह का हवाला दिया जाता है, अल्लाह के वास्ते से कोई चीज़ उनके सामने आती है, उनको कोई याद दहानी कराई जाती है, उनकी तज़कीर होती है, वजलत क़ुलूबुहुम, उनके दिल लरज़ जाते हैं, उनके दिल कांप जाते हैं। इंसान हैं, गलती हो सकती है, लेकिन वो तौबा करते हैं। खौफ इलाही और खशियत इलाही उनके दिल में मौजूद है, ये उनकी एक अलामत है कि जब अल्लाह का ज़िक्र होता है तो उनके दिल लरज़ जाते हैं, उनके दिल कांप जाते हैं।
والصابرین علی ما اصابہم، اور ان کی ایک صفت یہ ہے کوئی مصیبت پیش آتی ہے تو صبر کرتے ہیں، گھبراتے نہیں ہیں، انہیں معلوم ہے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے، آزمائش کی جگہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تمہیں ضرور آزماؤں گا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ضرور میں آزماؤں گا، خوف کے ذریعے سے بھی، فقر اور فاقہ کے ذریعے سے بھی، اموال میں کمی کے ذریعے سے بھی، پیداوار میں کمی کے ذریعے سے بھی، اموات کے ذریعے سے بھی، مختلف طریقے سے آزمائش ہوتی ہے، مصیبتیں اس دنیا میں آتی ہیں، لیکن جو اہل ایمان ہیں، جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں، وہ ہمت نہیں ہارتے ہیں، صبر کرتے ہیں، اور صبر کے ساتھ مصائب کا مقابلہ کرتے ہیں، بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے جو اللہ کا فیصلہ ہے، اس کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیتے ہیں۔ کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، سب اللہ کے لیے ہے اور اللہ ہی کی طرف ہم کو پلٹ کے جانا ہے۔ تو اللہ کے پسندیدہ بندوں کی ایک علامت اور ان کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ مصیبت پر وہ صبر کرتے ہیں، ہمت نہیں ہارتے ہیں۔ والمقیم الصلاۃ، اور ان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ نماز کی پابندی کرتے ہیں، نماز کو قائم کرتے ہیں۔ اہل ایمان کی نمایاں ترین صفات میں نماز کا ذکر ہے، نماز مومن کی پہچان ہے، اور صرف نماز پڑھنے کی بات نہیں بلکہ نماز قائم کرنے کی بات۔ نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پابندی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، نمازوں کی نگہداشت کرتے ہیں، جماعت کا اہتمام کرتے ہیں، دل لگا کے نماز پڑھتے ہیں، نماز سے ان کو دلچسپی ہے، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی ایسا آدمی ہے جو مسجد میں برابر رہتا ہے اور نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، فاشہدوا لہ بالایمان، گواہی دے دو کہ وہ مومن ہے، اس کا ایمان تازہ ہے۔ اگر ایمان تازہ ہے تو نماز کی پابندی ہوگی، اگر اللہ سے محبت ہے تو نماز کی پابندی ہوگی، اللہ سے اگر تعلق ہے تو نماز کا اہتمام ہوگا۔ تو ان کی ایک صفت یہاں بیان کی گئی، والمقیم الصلاۃ، یہ وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں۔ ومما رزقناہم ينفقون، اور ان کی ایک صفت یہ ہے کہ جو کچھ ہم نے ان کو رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، انفاق کرتے ہیں۔ انفاق یہ اہل ایمان کی بڑی نمایاں صفت ہے، اور قرآن نے جگہ جگہ ذکر کیا ہے، بندے مومن یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے سب اللہ کا دیا ہوا ہے، ہماری کیا حیثیت ہے، ہماری کیا اوقات ہے، جو کچھ ہے سب اللہ کا دیا ہوا ہے، تو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، دل کھول کے خرچ کرتے ہیں، کشادہ دلی کے ساتھ خرچ کرتے ہیں، ہاتھ کھول کے خرچ کرتے ہیں۔ ایک طرف تو جو کچھ ہے سب اللہ کا دیا ہوا ہے، اور دوسری طرف اگر اخلاص کے ساتھ ہم اسے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کر کے اس کا اجر اور اس کا ثواب دیتا ہے۔ قرآن مجید میں انفاق پر بہت ابھارا گیا ہے، کہیں فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرہ، کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دینے کے لیے تیار ہو اور اللہ اسے کئی گنا بڑھا دے۔ آپ ذرا سوچئے، ہمارے پاس جو کچھ ہے سب اللہ کا دیا ہوا ہے، آدمی کی کیا حیثیت ہے، اللہ اگر نہ دینا چاہے تو کوئی دلا نہیں سکتا ہے، لا موت یا لما منعہ، اللہ جس چیز کو روک لے کوئی نہیں دے سکتا ہے، اور جو دینا چاہے وہ کوئی روک بھی نہیں سکتا ہے۔ تو جو کچھ ہے سب اللہ کا دیا ہوا ہے، لیکن اگر اخلاص کے ساتھ ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ کہتا ہے کہ یہ قرض ہے۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دینے کے لیے تیار ہے؟ قرض حسن وہ ہے جو اخلاص نیت کے ساتھ دیا جائے، خوش دلی کے ساتھ دیا جائے، اور اللہ تعالیٰ اسے کئی گنا بڑھا دے۔ تو انفاق اہل ایمان کی ایک صفت یہ ہے کہ دل کھول کے خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے، اللہ کے بندوں کی مدد کرتے ہیں۔
ये अलामत है अहले ईमान की, ये अलामत है उनकी जिनके अंदर बंदगी रब है। ये कुर्बानी भी बंदगी रब का जज्बा पैदा करती, अल्लाह के नाम पर हम कुर्बानी करते हैं। इस कुर्बानी की रूह को हमें समझना चाहिए। ज़िलहिज्जा के मुतय्यन अय्याम में जानवरों की जो कुर्बानी की जाती है, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी की यादगार है। अल्लाह के हुक्म पर अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए और अल्लाह ताला ने कहा कि इम्तिहान में आप कामयाब हुए और ज़िबह अजीम के ज़रिए से उसका फ़िदिया अमल में आया। उस कुर्बानी की याद है जो क़यामत तक जारी रहेगी। इस रूह को हमें याद रखना है कि हम एक जानवर को कुर्बान करके उसका खून ज़मीन पे बहाते हैं, इस बात की अलामत है कि हम अपना सब कुछ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। बड़ी अहमियत है कुर्बानी की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाबंदी के साथ कुर्बानी करते थे, आप दुम्बे की कुर्बानी करते थे। हदीस में इसका जिक्र है, काना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युज़ही बिकबशैन। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाबंदी के साथ हर साल दो दुम्बों की कुर्बानी करते थे, सेहतमंद। और आपने ताकीद फरमाई है, आपने कहा है कि जो लोग भी इस्तेआत रखते हैं, तमाम ऐसे घर वालों पे हर साल कुर्बानी है। यहाँ तक आपने ताकीद की है कि इस हदीस में आपने फरमाया, मन वजद असातन वलम युज़हे फला यक़ुरबन मुसल्लाना। आपने कहा कि जो साहिब इस्तेआत है और इसके बावजूद वो कुर्बानी का इरादा ना रखता हो, कुर्बानी का जज्बा ना रखता हो, इस्तेआत होने के बावजूद कुर्बानी करने के लिए तैयार नहीं है, तो उसे हमारी ईदगाह में नहीं आना चाहिए। आप ज़रा सोचिए कितनी अहमियत है इसकी। इस्तेआत के बावजूद अगर कोई आदमी कुर्बानी का इरादा नहीं रखता है, उसकी तैयारी उसने नहीं की है, तो आपने कहा कि उसको ईदगाह में आने की क्या ज़रूरत है, नमाज ईद पढ़ने की क्या ज़रूरत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 ज़िलहिज्जा को सबसे पहला काम जो करते थे वो नमाज ईद पढ़ाते थे, उसके बाद कुर्बानी करते थे। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कुर्बानी कितनी अहम चीज़ है। इस कुर्बानी के ज़रिए से हम मिल्लत इब्राहिमी से अपने ताल्लुक़ की तजदीद करते हैं और उस अजीम कुर्बानी को याद करते हैं। ये अहम तरीन इबादत है, इसलिए इसका एहतमाम करना चाहिए और अपनी इस्तेआत के मुताबिक कुर्बानी की तैयारी करनी चाहिए। लेकिन कुर्बानी की जो रूह है उसको कभी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। कुर्बानी को सिर्फ एक रस्म नहीं बनाना चाहिए। कुर्बानी एक इबादत है और उसके पीछे एक बड़ा मकसद है, और जो मकसद है वो ये है कि हमारे अंदर कुर्बानी का जज्बा पैदा हो, हम अल्लाह के रास्ते में अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हों, हमारी ज़िंदगी से कुर्बानी का सबूत मिले, अल्लाह के दीन के लिए कुर्बानी दीजिए, अपनी सलाहियत की कुर्बानी, अपने माल की कुर्बानी, अपने अवकात की कुर्बानी, जिस तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुफ्र और शिर्क के माहौल में तौहीद की सदा लगाई, तौहीद की अजान बुलंद की, और जब वहाँ रहना मुश्किल हुआ तो आपने हिजरत की, अपनी ज़ुर्रियत के मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ मकामात पे बसाया ताकि वो तौहीद की दावत बुलंद करते रहें, हर तरह की कुर्बानी दी। तो हमारा मकसद सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि ज़िलहिज्जा के अय्याम में कुर्बानी का जानवर जो है वो ख़रीदें, कुर्बानी करें, गोश्त खाएँ, खिलाएँ और बस। उसका जो पैगाम है वो पैगाम हमारी निगाहों के सामने रहना चाहिए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। कुर्बानी के जानवरों का गोश्त और इसका खून अल्लाह के पास नहीं पहुँचता है, तुम्हारा तक्वा पहुँचता है, तुम्हारा जज्बा पहुँचता है, तुम्हारी नीयत पहुँचती है, तुम्हारे दिलों की कैफियत पहुँचती है, किस जज्बे से तुम कुर्बानी कर रहे हो, तुम्हारी नीयत क्या है,
अगर सिर्फ गोश्त खाने की नियत है तो अल्लाह के यहाँ कुछ नहीं मिलेगा। अगर नियत यह है कि हम सुन्नत इब्राहिमी की याद ताज़ा कर रहे हैं, हम अपने ईमान की तजदीद कर रहे हैं, हम अपना सब कुछ अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के लिए तैयार हैं और हमारी ज़िंदगी से उसका सबूत भी मिल रहा है, वो कुर्बानी कबूल होगी। अल्लाह ताला कुर्बानी को कबूल करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, कुर्बानी के जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल हो जाता है, अगर हमारे दिलों के अंदर इखलास हो, हमारी नीयतें खालिस हों। तो अपनी नीयतों को खालिस कीजिए, अपने जज्बात की तस्हीह कीजिए, सही नीयत के साथ कुर्बानी कीजिए और कुर्बानी की तैयारी कीजिए। इस सुन्नत को याद रखिए, इस सुन्नत को ज़िंदा रखिए, यह अजीम तरीन इबादत है। अल्लाह के रसूल ने बराबर इसका एहतमाम किया है, सहाबा ने इसका एहतमाम किया है। अगर कोई इसकी अहमियत को कम करने की कोशिश करता है, इस तरह की किसी चीज़ को कबूल नहीं किया जाएगा। कुर्बानी एक अहम इबादत है और क़यामत तक रहेगी, और अहले ईमान कुर्बानी की सुन्नत को हमेशा ताज़ा करता रहे। ज़िलहिज्जा का महीना जल्द शुरू होने वाला है, आज ज़ुल्क़ादा की 27 तारीख हो गई, अतवार को 29 तारीख है, चाँद देखा जाएगा। चाँद अगर हो गया अतवार को तो माह ज़िलहिज्जा शुरू हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया है कि जब माह ज़िलहिज्जा शुरू हो जाए तो जो लोग ख़ास तौर से कुर्बानी करने वाले हैं वो अपने बाल न काटें, अपने नाखून न काटें, यहाँ तक कि उनकी कुर्बानी हो जाए। तो ये भी एक अहम सुन्नत है, आपने इसकी ताकीद की है। इसलिए जो दो दिन बाकी हैं, अपनी इस तरह की ज़रूरियात से फारिग हो लें और जब चाँद नज़र आ जाए तो उसके बाद अपने नाखून न काटें, अपने बाल न काटें, कुर्बानी करने के बाद काटें। बाज़ अहादीस से ये मालूम होता है, देखिए दीन के अंदर ऐसी सहूलत है और ऐसे अहकाम हैं जिसमें अमीर का भी ख्याल है और गरीब का भी ख्याल है। बाज़ अहादीस में इस बात का तज़किरा है कि अगर कोई गरीब आदमी है और कुर्बानी नहीं कर सकता है, वो और कुर्बानी की इस्तेआत नहीं उसके अंदर है, तो ऐसा करे कि माह ज़िलहिज्जा शुरू जब हो जाए तो वो भी अपने नाखून न काटे, अपने बाल न काटे, और जब कुर्बानी का दिन आ जाए, लोग कुर्बानी कर लें, तो उस दिन अपने नाखून काटे, अपने बाल काटे, उसको भी कुर्बानी का सवाब मिलेगा। ये अल्लाह की मेहरबानी है, ये अल्लाह की इनायत। गरीब आदमी के लिए भी कि अगर वो कुर्बानी नहीं कर सकता है, मुशाबहत अख्तियार करे। इसमें एक तरह से उन लोगों से भी मुशाबहत है जो हज के लिए जाते हैं, इन्हीं अय्याम में हज के लिए जाते हैं, एहराम की हालत में होते हैं, बाल नहीं काटेंगे, नाखून नहीं काटेंगे, और जब 10 ज़िलहिज्जा को कुर्बानी कर लेते हैं तब उसके बाद अपना बाल मुडवाते हैं, नाखून काटते हैं, एहराम से आज़ाद होते हैं, उनसे भी हमारी मुशाबहत होती है। तो इसका भी ख्याल कीजिए। और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ज़िलहिज्जा के जो 10 दिन हैं, यकुम ज़िलहिज्जा से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक, ये अय्याम अल्लाह ताला को बहुत महबूब हैं, बहुत पसंदीदा हैं, और इन अय्याम में अल्लाह ताला आमाले सालिहा को बहुत पसंद करता है, बड़ा अजर है, बड़ा सवाब। इसलिए ज़िलहिज्जा के ये 10 अय्याम शुरू होने वाले हैं, ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ करने की कोशिश कीजिए। तकबीर, तहलील, आमाले सालिहा, नेक कामों की तलकीन, जो कुछ भी हो सके, रोज़े भी रखिए। ख़ास तौर से जो 9 ज़िलहिज्जा का रोज़ा है, जिसे अय्यामे यौम अरफा का रोज़ा कहते हैं, उसकी फजीलत तो गैर मामूली है, साल भर के गुनाहों का कफ़ारा बनता है। तो ये जो अय्याम शुरू होने वाले हैं बहुत अहम है, बड़ी उनकी फजीलत है, और अजर और सवाब आमाले सालिहा को उसमें बढ़ जाता है, तो उसका भी एहतमाम करने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ है कि हमें सही नियतों के साथ अपनी कुर्बानियों को अंजाम देने की तौफीक दे, सही जज्बात के साथ हज़रत इब्राहिम से अपने ताल्लुक़ की तजदीद की तौफीक दे, और ज़्यादा से ज़्यादा आमाले सालिहा की तौफीक दे, हमारे इबादतों को कबूल फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अकूलु क़ौली हाज़ा واستغفر الله لي ولكم اجمعين فاستغفروه انه الغفور الرحيم।